नितिन और आपका स्वागत है मेरे YouTube चैनल लर्निंग जोन में। आज हम डिस्कस करेंगे पोइट्री का दूसरा चैप्टर जो है द ट्रू ब्यूटी, जिसको कंपोज किया है थॉमस कैर्यूजी ने। प्रस्तुत कविता में कवि ने सच्चे सौंदर्य के संदर्भ में उल्लेख किया है। आइए इसके टेक्स्ट का अध्ययन करते हैं। पोएट कहता है कि ही दैट लव्स ए रोजी चीक or a coral lip admires, or from star-like eyes doth seek fuel to maintain his fires, as old time makes these decay. He that loves a rosy cheek, वह जो गुलाबी गालों से प्रेम करता है, और एक कोरल लिप एडमायर्स, और मूंगों की भांति ओंठों से प्रेम करता है, और फ्रॉम स्टार लाइक आई डथ सीक, और तारों की भांति आँखों से प्रेम करता है, डथ सीक प्राप्त करता है, फ्यूल टू मेंटेन हिज फायर्स, उन तारों की जैसी आँखों से फ्यूल ईंधन प्राप्त करता है, टू मेंटेन हिज फायर्स अपनी प्रेमाग्नि बनाए रखने के लिए। पुनः देखेंगे, ही दैट लव्स ए रोजी चीक्स, वह जो गुलाबी गालों से प्रेम करता है, और एक कोरल लिप एडमायर्स, मूंगों की भांति ओंठों से प्रेम करता है, और फ्रॉम स्टार लाइक आइज डथ सीक, स्टार लाइक आइज तारों की भांति आँखों से प्रेम करता है, फ्यूल टू मेंटेन हिज फायर्स डथ सीक प्राप्त करता है, क्या प्राप्त करता है, फ्यूल ईंधन, टू मेंटेन बनाए रखने के लिए, हिज फायर्स अपनी प्रेमाग्नि बनाए रखने के लिए, एज ओल्ड टाइम मेक्स दीज डिके, एज ओल्ड टाइम समय बीतने के पश्चात, दीज डिके यह नष्ट हो जाती, अर्थात वृद्धावस्था आने पर, मेक्स दीज डिके यह सब नष्ट हो जाते हैं। कौन नष्ट हो जाते हैं? रोजी चीक्स गुलाबी गाल, कोरल लिप मूंगों की भांति ओंठ, स्टार लाइक आइज तारों की भांति आँखें, समय बीतने के पश्चात यह नष्ट होने लगते हैं। सो हिज फ्लेम्स मस्ट वेस्ट अवे, अर्थात इसका जो ज्वाला होती है, जो प्रेमाग्नि होती है, यह भी धीरे धीरे नष्ट होने लगती है। बट ए स्मूथ एंड स्टीड फास्ट माइंड, लेकिन एक स्मूथ का अर्थ चिकना होता है, परंतु यहाँ निष्कपट से तात्पर्य है। बट ए स्मूथ एंड स्टीड फास्ट माइंड, एक निष्कपट और दृढ़ मस्तिष्क, जेंटल थॉट्स एंड काम डिजायर्स, सज्जन विचार एंड काम डिजायर्स और शांत इच्छाएं, हार्ड विद इक्वल लव कमाइंड और समान प्रेम से बंधे हुए हृदय, कैंडल नेवर डाइंग फायर्स, कैंडल प्रज्वलित करती है, नेवर डाइंग फायर्स कभी ना नष्ट होने वाली ज्वाला को प्रज्वलित करती है। कौन प्रज्वलित करता है? बट ए स्मूथ एंड स्टीड फास्ट माइंड, एक निष्कपट और दृढ़ मस्तिष्क, जिसमें जेंटल थॉट्स, जिसमें क्या हैं, सज्जन विचार हैं, शांत भावनाएं हैं, शांत इच्छाएं हैं, काम डिजायर्स, हार्ट विद इक्वल लव का माइंड और समान प्रेम है, अर्थात समान प्रेम से बंधे हुए हृदय हैं। कैंडल नेवर डाइंग फायर्स, कैंडल प्रज्वलित करती है, नेवर डाइंग फायर्स कभी ना बुझने वाली ज्वाला को प्रज्वलित करती है। आगे कभी कहता है, वेयर दीज आर नॉट, जहाँ ये सब नहीं है, क्या नहीं है, जेंटल थॉट्स नहीं है, काम डिजायर्स नहीं है, स्मूथ एंड स्टीड फास्ट माइंड नहीं है, जहाँ ये सब नहीं है,
आई डिस्पाइस, मैं घृणा करता हूँ। किससे घृणा करते हैं? लवली चीक्स, गुलाबी गालों से, और लिप्स, और मूंगों की भांति होठों से, और आइज, और तारों की भांति आँखों से घृणा करते हैं। पुनः पूरे टेक्स्ट का अध्ययन करेंगे। ही दैट लव्स ए रोजी चीक्स, वह व्यक्ति, यहाँ एक प्रेमी के संदर्भ में पोएट बात कर रहा है। वह व्यक्ति जो गुलाबी गालों से प्रेम करता है, और एक कोरल लिप एडमायर्स, और मूंगों की भांति ओठों से प्रेम करता है, और फ्रॉम स्टार लाइक आइज डथ सीक, और तारों की भांति आँखों से प्रेम करता है। डथ सीक, और प्राप्त करता है। क्या प्राप्त करता है? फ्यूल, ईंधन, टू मेंटेन, बनाए रखने के लिए, हिज फायर्स, अपनी प्रेमाग्नि बनाए रखने के लिए ईंधन प्राप्त करता है। एज ओल्ड टाइम, समय बीतने के पश्चात, मेक दीज डिके, ये सब नष्ट हो जाती हैं, अर्थात वृद्धा अवस्था आने पर ये सभी नष्ट होने लगती हैं। सो हिज फ्लेम मस्ट वेस्ट अवे, और इसके पश्चात इसकी जो फ्लेम प्रेमाग्नि है ये भी नष्ट होने लगती है, ये भी नष्ट हो जाती है। आगे कभी कहता है, बट ए स्मूथ एंड स्टीड फास्ट माइंड, एक निष्कपट और दृढ़ मस्तिष्क, जिसमें क्या है? जेंटल थॉट्स, सज्जन विचार, एंड काम डिजायर्स, और शांत इच्छाएं हैं। हार्ट विद इक्वल लव कमांड, और समान प्रेम से बंधे हुए हृदय हैं। काइंडल नेवर डाइंग फायर्स, कैंडल प्रज्वलित करती है, नेवर डाइंग फायर्स, ऐसी अग्नि जो कभी नहीं बुझती है। आगे कभी कहता, वेयर दीज आर नॉट, जहाँ ये सब नहीं है। क्या नहीं है? जहाँ स्मूथ एंड स्टीड फास्ट माइंड नहीं है, जेंटल थॉट्स सज्जन विचार नहीं हैं, काम डिजायर शांत इच्छाएं नहीं हैं। आई डिस्पाइस, मैं घृणा करता हूँ। डिस्पाइस का अर्थ है घृणा करना। लवली चीक्स, और लिप्स, और आइस, गुलाबी गालों को और लिप्स, मूंगों की भांति ओठों को, और आइस, तारों की भांति आँखों को।